नमस्कार दोस्तों, आज हम प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे XUV500W8 का स्टार्टिंग प्रॉब्लम। तो गाड़ी जब आई थी तो कस्टमर पिकअप प्रॉब्लम लेके आया था और जब हमारे मैकेनिक भाई ने चेक किया तो उसमें बैक कंप्रेशन बहुत ज़्यादा था, जिसकी वजह से पिकअप लो हो रहा था। तो जब उन्होंने इंजन बनाया, अब गाड़ी स्टार्ट नहीं ले रही है। तो जानकारी के लिए बता दूं कि जब भी आप इंजन बनाते हो तो दो चीज़ बहुत महत्वपूर्ण है, उसको चेक करना। तो पहला जो चीज़ है, जब आप गाड़ी क्रैंक करते हो तो इंजन फ्रीली घूमना चाहिए। अगर नहीं घूम रहा है फ्रीली तो आपका इंजन बनाने में कहीं मिस्टेक हुआ है। और दूसरा जो चीज़ है कि आप सेंसर का कनेक्टर को अच्छे से चेक करना कि अपने जगह ठीक से बैठा हुआ है कि नहीं। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि रेल प्रेशर सेंसर और कैम सेंसर दोनों का 3 वायर है और दोनों का कपलर एक जैसा है। और दूसरा जो हम देखेंगे, मीटरिंग यूनिट और कूलेंट टेम्परेचर सेंसर, ये दोनों कपलर भी एक दूसरे से सेम है। तो ये और वायरिंग भी अब वहाँ तक जा सकता है एक दूसरे सेंसर तक। तो ये आपस में उल्टा पुल्टा होने का चांसेस है। अब हमने सारे सेंसर का कनेक्टर को चेक कर लिया है, सब अपने अपने जगह पे सही से ही बैठा हुआ है। तो अब हम स्कैनर का मदद लेंगे और स्कैन करेंगे। लेकिन जब हमने स्कैन किया तो ऐसा कोई कोड नहीं देखने को मिला जिससे हमें प्रॉब्लम का पता चले। तो हम इसके लाइव डाटा में गए और लाइव डाटा में जाने के बाद हमने रेल प्रेशर सेलेक्ट किया। एक्चुअल रेल प्रेशर में यहाँ हम देख सकते हैं कि कोई वेरिएशन नहीं है, जबकि मेरा क्रैंक करने पे 150 से 250 बार के बीच में होना चाहिए। इसका मतलब ये हुआ कि या तो मेरा मीटरिंग यूनिट हाई प्रेशर पंप खराब है या फिर रेल प्रेशर सेंसर खराब है। हाई प्रेशर पंप का प्रेशर को देखने के लिए हमने इंजेक्टर का एक पाइप को खोल दिया और यहाँ आप देख सकते हैं कि कितना ऊंचा तक जा रहा है इसका प्रेशर। लेकिन जब हमने हाथ से इसको प्रेस किया तो हाथ को ये फेंक नहीं रहा था, यानी कि कोई प्रेशर नहीं बना रहा था। आदमी यहीं पे कंफ्यूज हो जा रहा था। इतना चेक करने के बाद हमें ये तो पता चल गया कि इसके हाई प्रेशर पंप में प्रॉब्लम है। लेकिन फिर भी हम और ज़्यादा कंफर्मेशन के लिए इसके रेल प्रेशर सेंसर का वायर और मीटरिंग यूनिट का वायर में वोल्टेज चेक करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि रेल प्रेशर का सिग्नल वायर में 5 वोल्ट आ रहा है। दूसरा इसका सप्लाई वायर में वोल्टेज चेक करेंगे तो इसमें भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे 5 वोल्ट आ रहा है। अब हम इसका ग्राउंड चेक करेंगे, जो कि हम कंटिन्यूटी के द्वारा चेक करेंगे। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि इसमें कंटिन्यूटी आ रहा है, तो इसका मतलब मेरा रेल प्रेशर का वायरिंग ठीक है। दूसरा हम इसका चेक करेंगे मीटरिंग यूनिट का वायरिंग। तो मीटरिंग यूनिट का वायर यहाँ से कपलर है, तो वहीं पे हम चेक कर लेंगे। इसमें एक में 12 वोल्ट आना चाहिए, एक में 3 वोल्ट आना चाहिए। तो हम पहले यहाँ पे सबसे पहले वायर का कपलर खोलेंगे और मल्टीमीटर का रेड प्रोब को मीटरिंग यूनिट का, आप यहाँ देख सकते हैं कि हमने मल्टीमीटर का एक प्रोब को मीटरिंग यूनिट का एक वायर पर लगाया है और दूसरा बॉडी ग्राउंड में या बैटरी नेगेटिव टर्मिनल में। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि 12.68 वोल्ट है। तो इसका मतलब वो एक वायर सही है। फिर दूसरे वायर पे हमने लगाया तो यहाँ पे मुझे 3.57 या 56 मिल रहा है, जो कि मेरा मीटरिंग यूनिट का जो वायरिंग है एकदम सही है। तो अब हम और एक चीज़ चेक करेंगे। तो मल्टीमीटर का दोनों प्रोब को एक दूसरे में, मतलब मीटरिंग यूनिट का दोनों वायर पे लगाएंगे और यहाँ पे हमें मिल रहा है 9.09 वोल्ट, मतलब एकदम सही है। इससे हमें एक चीज़ पता चला कि मेरा वायरिंग दोनों का सही है। तो अब मेरा डाउट डायरेक्ट जाता है कि हाई प्रेशर पंप एकदम से ज़रूर खराब है। तो सबसे पहले हम हाई प्रेशर पंप को चेंज करेंगे। यहाँ हमने हाई प्रेशर पंप को चेंज कर लिया है। अब हम फिजिकल चेक करेंगे इसका प्रेशर को। तो हम यहाँ पे हाथ से पहले चेक करेंगे। यहाँ पे इंजेक्टर का पाइप खुला हुआ और जब हम सेल्फ मार रहे हैं, देख सकते हैं यहाँ पे आप कि हाथ से दबा नहीं जा रहा है। तो इसका मतलब अभी क्या है कि हाई प्रेशर पंप का प्रेशर बहुत अच्छा है। हमने फिजिकल
फ्यूल का प्रेशर चेक कर लिया, लेकिन अब हम स्कैनर की मदद से भी चेक करेंगे। और यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जब हम क्रैंक मार रहे हैं तो इसका प्रेशर और ये स्टार्ट भी हो गया, तो ये नॉर्मली स्टार्ट हो रहा है। गाड़ी यहाँ पे स्मूथली स्टार्ट है, आप सुन सकते हैं। हम आपको इंजन कंपार्टमेंट में ले जाके भी दिखा सकते हैं। ये देखिए गाड़ी किस तरह से स्टार्ट है। दोस्तों, आपको हमारा वीडियो देख के अगर कुछ सीखने को मिल रहा है तो कमेंट में ज़रूर लिखना। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और शेयर भी करें। थैंक यू।